अरे तू इस चीज से परेशान हो गया, तार पता नहीं कब ठीक होए। क्या हो गया भाई? अरे इनके हड्डी से कट कट के आवाज आती तो उठत बैठा तीन गठुना से। दवा लिया आप? लिए भैया, ठीक नहीं हो रहा है। एक ऐसा देसी तरीका बता रहा हूँ, दवा लोगे तो नुकसान करेगा, लेकिन ये नुकसान भी नहीं करेगा। काला तिल आता है, मार्केट में जाके पंसारी दुकान पे काला तिल खरीद लो। 100 ग्राम काला तिल खरीद के उसे भून लो, भून के रख लो। रोज सुबह 1 चम्मच वही काला तिल, उसके साथ 4-5 बादाम मुंह में डालो, चबा चबा के खा के गर्म पानी पी लो, या उसके साथ 1 गिलास दूध पी। ये तुम्हारे हड्डियों में कैल्शियम मेंटेन करेगा, बॉडी में कैल्शियम कमी नहीं होने देगा। और जो हड्डियों से ग्रीस खत्म हो जाती है ना, घुटना में दर्द होने लगता है, हड्डियों से कट-कट की आवाज आने लगती है, वो भी खत्म हो जाएगा। पूरी जिंदगी बुढ़ाउती तक उसैन बोल्ट बना रहा, हड्डी से कट-कट की आवाज नहीं आएगी। ठीक है।